दो मिनट गहरी सांस लो नाक से। बताइए, आपका आज जो है तीसरा सेशन है, 2 ट्रीटमेंट आप ले चुके हैं। जी। तो आपकी क्या दिक्कत थी और कितने टाइम से थी, थोड़ा डिटेल में बताओ। मेरे 1 साल से था सर्वाइकल। अच्छा। अब 2 दिन से आपके पास आ रही थी, आराम है हाँ, वैसे। मतलब आप एक आए थे, 2-10 में आए थे, फिर हाँ 5-10 में आए, आज 10-10 में आए हो। जी सर। तो अभी कितना आपको आराम है? बहुत आराम है। कितना परसेंटेज में अगर पूछें तो? 20% से तो ज़्यादा ही समझ लो, बीस थोड़ा ही। पच्चीस परसेंट से ज़्यादा आराम है हाँ आपको। और कितने टाइम से दिक्कत थी? 1 साल से। 1 साल से दिक्कत थी। तो इसमें जो आपको अभी रिलीफ है, वो जकड़न भी आ रही है क्या इसके बाद, ट्रीटमेंट के जकड़न सर बाद? ना एकदम से गर्दन में आती हाँ। और पूरा हाथ सुन्न हो जाता मेरे। और अब ट्रीटमेंट के बाद अभी कैसा है? अब तो वैसे थोड़ा आराम है। हाँ अभी बीच में से फिर सर में दर्द हुआ था, हाँ हाँ फिर मैंने दवाई ली, उससे थोड़ा आराम आ गया। हाँ हाँ। अब भी थोड़ा हल्का फुल्का यहाँ दर्द है। हल्का फुल्का दर्द है। हाँ। लग गया।
खोला है कुछ अभी? धीरे चलो, रिलैक्स। बस आराम से, बस आराम से। 2 मिनट गहरी सांस लो नाक से, सांस लो नाक से, कमर सीधी करो पहले, कमर सीधी करो, गहरी सांस लो, छोड़ो, गहरी सांस लो, छोड़ो, 8-10 बारी सांस लो। आपकी जो तकलीफ थी, जैसे कि आपने बताया कि 20% रिलीफ है, तो अभी ये तीसरा सेशन आपका पूरा हुआ है, हाँ तो अभी और क्या फ़र्क लग रहा है आपको? फर्क तो ज़्यादा ही लग रहा है, ठीक है। ठीक है, ओके। तो दवाइयों के इलाज में और इस इलाज में आपको क्या फ़र्क महसूस हुआ? सर दवाई से तो थोड़ी देर से ठीक हो जाता था, फिर दर्द हो जाता था। दवाइयों से? हाँ, और अभी अब तो आराम है वैसे। आराम। बच्चों के लिए क्या आपका मैसेज है इस विद्या को लेकर? तो बच्चों को सिखाते ही हैं बस, हाँ हाँ अच्छा सीखे, हाँ। आगे तरक्की करे बस। दो मिनट गहरी सांस लो नाक से, बस